इसमें दिया गया है निश्चित ब्याज दर पर 2 वर्षों के लिए, निश्चित ब्याज की दर पर 2 वर्षों के लिए जो आपका साधारण ब्याज है वो 12,000 रुपए है और जो चक्रवृद्धि ब्याज CI है वो 14,400 रुपए है। तो आपको मूलधन ज्ञात करना है, मूलधन ज्ञात करना है, यानी इसमें दर ना तो दी है ना ही पूछी है। तो इस सवाल को हम रेशियो से करेंगे। हम मान लेंगे कि उसका जो मूलधन है वो ए स्क्वायर है, जो मूलधन है वो ए स्क्वायर है। क्योंकि यहाँ पर 2 साल की भी बात की गई इसलिए ए स्क्वायर लेंगे, और 3 साल की बात होगी तो हम ए क्यू लेंगे। तो इस पर पहले साल का साधारण ब्याज जो हम ए लेके चलेंगे, दूसरे साल का साधारण ब्याज ए और प्लस का यहाँ पर 1। देखो पहले साल का साधारण ब्याज ए, दूसरे साल का साधारण ब्याज ए, और पहले साल का चक्रवृद्धि ब्याज ए, दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज, तो पहले साल का तो इसी पे होगा और इस पर जब निकालोगे तो 1 होगा। अब ये वाला जो साधारण ब्याज है 2 साल का वो हुआ भैया ए प्लस ए यानी 2, 2 वर्ष का SI ये हमारा 2A आ गया, और 2 वर्ष का CI की बात करेंगे तो ये हो गया हमारा 2A प्लस का 1, जिसकी वैल्यू ऑलरेडी उन्होंने दे रखी है 12,000 बट्टे 14,400। तो हम ये रेशियो में से कन्वर्ट करेंगे तो ये कट गया भाई, 12 से काटेंगे तो 12 से कटेगा ये 10 बार, और 12 से काटेंगे इसे 12 बार। एक बार फिर से हम काट देंगे इसे 5 बार, और 2 से काट देंगे तो 6 बार, 2 से काटेंगे तो 6 बार। यहाँ पर क्या हुआ हमारा 2A बराबर हमारा 5 आ रहा है और 2A प्लस 1 बराबर आ रहा है 6। इसका मतलब जो A की वैल्यू है 2A बराबर 5 है, तो A की वैल्यू आ गई 5/2, A की वैल्यू 5/2 आ गई। अब आपको पूछा क्या गया भैया, मूलधन पूछा गया है जो ए स्क्वायर के बराबर है, इसकी वैल्यू हमें पता नहीं तो x मान लेंगे। और आपको दिया क्या गया है, तो दिया गया आपका साधारण ब्याज जो 2A है वो 12,000 है। जरूरी नहीं यहाँ आप साधारण ब्याज ही लगाएं, यहाँ आप 2A प्लस 1 भी लगा सकते हैं जिसकी वैल्यू 14,400 लगनी पड़ेगी। या दोनों का अंतर लगाओगे तो यहाँ पर दोनों का अंतर ही फिर आपको लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर a की वैल्यू जो थी वो यहाँ पर हम पुट कर लेंगे, a से a स्क्वायर गया, a/2 इक्वल टू x/12,000 हो गया, और ये a की वैल्यू यदि हम रखेंगे तो a की वैल्यू आपको दे रही है 5/2, तो 5/2। अब ये 2 और 2 4, 4 से कट गया 3 बार, 3 का 5 में गुणा करेंगे 15, और ये 1000, ये हो गया आपका मूलधन।